चलो और ट्राई करते हैं पेपर बोट का अल्फांसो मैंगो वाला जूस। और भाई पेपर बोट के ना जूसेस मैंने काफी नाम सुना है, बहुत ही ज्यादा प्यारे होते हैं टेस्ट में। ये मैंने बस सिर्फ सुना है कि टेस्ट में बहुत ही ज्यादा अच्छे होते हैं। इस टेट्रा पैक की कीमत है भाई 20 रुपए। सही है, ट्रैवलिंग के लिए अगर ये ऐसा जूस मिल जाए ना बैग में डालने के लिए काफी सही है। जगह भी बहुत ही ज्यादा कम घेरेगा और ना सील पैक भी काफी बढ़िया है, मतलब लीकेज नहीं करेगा। तो चलो इसको जल्दी से ओपन करते हैं। यहाँ से पकड़ के ऐसे घुमाना है। अब चलो ट्राई करते हैं। ओ भाई, मैंगो का ना बहुत ही प्यारा टेस्ट आ रहा है यार। और मैंगो के ना बहुत सारे छोटे छोटे चंक्स भी हैं यार। कितना गाढ़ा जूस है भाई ये प्रॉपर पानी जैसा नहीं है, एकदम गाढ़ा गाढ़ा जूस है। प्रॉपर ना मैंगो के चंक्स हैं और एकदम मजेदार। मैं इसको रेट करना चाहूंगा 10 में से 10 नंबर। भाई इसका टेस्ट मेरे को बहुत ही ज्यादा पसंद आया।